हाँ, जेब में था चिल्लर, साथ वाले किल्लर, काम करे कांड वाले, लाइफ बेड़ा थ्रिलर, घूमे फिरे बस्ती में दिन रात मस्ती में, फिर भी काम किया बेटा, खड़ा किया पिल्लर। चाहने वाले बहुत, थोड़े बहुत हेटर्स, उनकी क्या गलती, वो मेरे नाम से फेमस हो रहे, तो ऊपर वाले के नाम पे भीख में दिया मैं फेम में, बना रहा गाना और ये अगले बेटे खेले गेम, मेरा नेम जिधर जिधर उधर उधर व्यूज, दिमाग को खराब करेगा मत देखो न्यूज, बेटा सपने में जूस पी के लेटा हूँ मैं, मस्ती नहीं करना खोटा आके मेरे बस्ती में, रस्सी से बांधूंगा मैं तुझे सद्दी से, मेरे गाने नहीं चलते हैं बेटा दारू लड़की गड्डी से, दिवाली में देने वाला बेटा बख्शिश में, लेकिन पहले खुश कर दूं कुत्तों को। हाँ, स्वैग आएला है, हफ्ते में 2 बार नहाएला है, स्टूडियो में रहता हूँ घर काम दिन शाम, तब जाके अपन मचाएला है, मचाएंगे हर जगह यही चल रहा है, मेरी कोई गलती नहीं बॉय तेरा चल रहा है, पार्टी इज ऑन, खुला ढकल रहा है, जो भी मिल रहा है मुझसे मिलके मचल रहा है, वो मैं फेमस हुआ आज बातचीत बेटा अलग है, इज्जत दे इज्जत मिलेगी, वरना मैं गाने से देता मैं हलक पे, सब वॉल बल्ब है तू गलत है, सब वॉल बल्ब है तू गलत है, अबे आगे का देख रहे हो पलट बे, अबे आगे का देख रहे हो पलट बे, पब्लिक को काफी है मेरा एक झलक बे, अपन भीड़ में दिखते हैं अलग से, जरूरत इसमें ही है। जाने क्यों हरियाली में चिल करूं मैं, हवा खा रहा हूँ क्यों, हवेली में बैठा हूँ ऊपर से भारी है व्यू, पुराने दिन गए बेटा अब सब कुछ है। हाँ हाँ, लग्जरी लाइफ सिक्योरिटी हर जगह, अच्छा इंसान हूँ बुरे रूप को मत जगा, प्यार करने वाले दिल में भरेले, नफरत करने वाले छुए साले बिल में भरेले, मेरी मत सोचे मेरी ये सोच, खाना खाने बैठे बंटाए लाखों के बिल भी भरेले, क्या लेबल्स नहीं मुझे फैंस ने सपोर्ट किया, यही है वो लोग जिन्होंने मुझे प्रमोट किया, हरियाली में चिल करूं मैं हवा खा रहा हूँ क्यों, हवेली में बैठा हूँ ऊपर से भारी है व्यू, पुराने दिन गए बेटा आप सब कुछ न्यू, सब कुछ न्यू, से नो ब्रांड्स आया तो पैसे को परछाओ पहले नो थैंक्स, कोई किस पे मेहरबानी नहीं कर रहा है, बहुत फैंस बनाना चाहता हूँ मैं, मोहब्बत से आड़ा नहीं लेना वरना राड़ा सीधा इंटॉफिल से, बातें सुन लेकिन कम बोला कर, तेरा मेरा मत किया कर, हम बोला कर बम बोला कर, मेरे गाने फटते जोर से, प्यार हो गया है मेरे लोगों के शोर से, गौर से सुनती है पब्लिक मेरी बातचीत, खुश रहता हूँ फर्क नहीं मुझे हार जीत, मारपीट करते थे बचपन में, जवानी खत्म नहीं होगा दिखेगा 55 में, बदन पे नो ब्रांड्स आया तो पैसे को परछाओ पहले नो थैंक्स, कोई जिस पे मेहरबानी नहीं कर रहा है।